मित्रों, कोई भी व्यक्ति बच्चे है कि बूढ़े है या कि जवान है, औरत है कि पुरुष है, बात यह है कि वो पुराने खांसी की समस्या से बहुत ज्यादा यदि पीड़ित है। बहुत दिनों से ये रोग लगा हुआ है। डॉक्टर दिखाया, दवाई लिया, ट्रीटमेंट करवाया, बहुत दिन हो गया लेकिन खांसी जाने का नाम ही नहीं। सुबह नींद खुलते ही खांसी और रात को सोते सोते खांसी। खाते हुए, पीते हुए, घूमते हुए, पढ़ते हुए, काम करते हुए, कभी भी किसी भी वक्त खांसी के कारण उसके जीवन बहुत ज्यादा कठिन हो चुका है। वो बहुत ज्यादा पीड़ित है। मित्रों, आज के वीडियो में ऐसे व्यक्ति के लिए एक ऐसा ही अजीब, गरीब और चमत्कारी ट्रिक शेयर करेंगे जिसको जानने के बाद पहले तो आपके आंख फटी की फटी रह जाएगी, ऐसा भी होता है, और इसके बाद आपकी जानकारी में अगर किसी का ऐसा समस्या है तो ये आगे और रहने वाला है नहीं, क्योंकि इसके एक बार प्रयोग कर लेने के बाद इसके मैजिकल प्रभाव से आप इतने प्रभावित होंगे कि अपना पुनर्जवाने के लिए हर जगह आप ये नुस्खे का फ्री बंटवारा शुरू कर देंगे और आप भी धीरे धीरे सबके बीच पॉपुलर बन जाएंगे। आइए मित्रों, जानकारी को आगे बढ़ाते हैं। मित्रों, आपको इसके लिए एक ऐसा ही सामग्री का आवश्यकता होगी जो जानने के बाद थोड़ा घिनौना हो सकता है, लेकिन उपाय नहीं है। जो नियम है वो नियम है, और इस पृथ्वी पर कोई भी ऐसा चीज है नहीं कि जिसका कोई इस्तेमाल नहीं है, तो इसका भी इस्तेमाल है। हम बात कह रहे हैं कौवे की मल की। कौवा तो आप सभी कोई देखे हैं, और कई बार आपके माथे पर, आपके कंधा पर, आपके पोशाक पर कौवा मल त्याग कर भी चुका होगा, और ऐसी स्थिति में आप बहुत विडंबना भी फेस किए होंगे। तो मित्रों, आपको यही कौवे का मल जुगाड़ना होगा, कैसे भी होगा, कहीं से भी होगा। मित्रों, आपको वही कौवे का ही मल जुगाड़ना होगा। कैसे जुगाड़ेंगे वो आप जाने, कोशिश करेंगे तो जुगाड़ लेंगे, क्योंकि कौवा तो हमारे चारों अवेलेबल है ही। लेकिन ये मल हमको सूखा इस्तेमाल करना होगा। मतलब कि मल त्याग करने के तुरंत बाद वो मल का उपयोग ना किया करे। उसे कहीं पे रख के थोड़ा सूखने के लिए समय दे। ये जब सूख के हार्ड बन जाएगा तो समझिएगा कि ये अब इस्तेमाल लायक हो गया है। नया सादा कपड़ा थोड़ा सा लेकर उसमें थोड़ा सा ये कौवे का मल रख के इसको चारों तरफ से बढ़िया से मोड़ कर एक ताबीज जैसा बना ले, और जो मरीज है खांसी के उसके गले में ऐसे टांग दे, ऐसे बांध दे, ठीक जहां पे हमारे कंठ होते हैं वो कंठ में छूकर आपके गले में वो रह जाए। इस तरह से ये जो कौवे के मल का ताबीजा बनाए, इसे मरीज के गले में बांध के छोड़ दे। ये अगर बांधा हुआ होगा, पहले दिन से ही मरीज को थोड़ा राहत महसूस होने लगेगी। उसको ऐसा महसूस होगा कि आज खांसी के प्रकोप थोड़ा कम लग रहा है। और मित्रों,
ये सिलसिला अगले कुछ दिन तक जारी होगा, यानी कि धीरे धीरे हर रोज पहले दिन से मरीज अपने आप को ज्यादा बेहतर महसूस करने लगेगा। उसके खांसी इन कुछ ही दिनों में धीरे धीरे कम होते होते एकदम निरामय हो जाएगा। तो मित्र, कैसा लगा ये अजीबोगरीब जानकारी?